सर्दी में खांसी और जुकाम ने परेशान कर रखा है। एक आसान नुस्खा है जो तुरंत राहत देगा। 1 चम्मच अदरक का रस, 1 चम्मच शहद और 1 चुटकी काली मिर्च पाउडर मिलाइए। इस मिश्रण को दिन में 2 बार लीजिए। अदरक और मिर्च बलगम को साफ करते हैं, जबकि शहद गले को सुकून देता है। एकदम नेचुरल सिरप, बिना किसी साइड इफेक्ट के। अपने घर में ही बन जाइए डॉक्टर।